बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दोस्तों आ साढ़े को एक पखा एयर कूलर ये मसला आया प्रॉब्लम बस तो पखा जरा ना नहीं चल रहा तो दूसरा सारा कोई फंक्शन काम करते हैं तो फैन नहीं ऑन हो रहा नज़र आंदा पे ना आवाज़ कोई नहीं दिंदा इसका रिमोट जी हूँ इसका जो पंप पानी वाला चल गया आवाज़ साढ़ा कोई नहीं दिंदा पे हम असीं खोलते हैं खोल के चेक करते प्रॉब्लम की है क्यों नहीं आवाज़ दे रहा बिजली का स्विच असीं इस दिन कढ़ दिता तो तुसीं खोलना तो पर बिजली का स्विच कढ़ना बिजली तो बगैर इन्हू खोलना फिर तार ला के खोल लो एहतियात बहुत ज़्यादा है एहतियात करनी चाहिए है बिजली की इसका फिल्टर जे लगे होन जिथे पानी जो थले डिगदा आ थले छाड़ तो इतने पानी पैंदा ये इसका बर्तन है जिद पानी जरा ना पैंदा इसका त्रोबा लगो जो पंप जो लगो जो पानी उत्ते लैके जाता बिच इसते फैन मोटर लगी हुई है इसके साइडा तो पेच लगे हुए हैं नज़र आ गए हैं इसके अंदर वाली साइड बैक साइड पेच असी सारे हम इससे खोल दें सफेद जी पट्टी है सुराख का नज़र आंदा पैन इन्हां च पानी थले डिगदा गा ते पंखा लगा होना पंखा चलता ना पीली साइड से पानी जो डिगदा रहा मोटर पानी आई जिस पानी उत्ता जाना होंदा शायद साहब ने जेड़े खलोर रहे हैं पेज जेड़े सारे खोलन कोई पेच रह ना जाए जे कोई रह जाए तो फिर जोर लाइए प्लास्टिक की बॉडी है टुट जाती है सुराख दस्ते अपना इस पानी डिगदा पक्के की पीली साइड ते लगा फिल्टर जहा पाकिस्तान तो गाह जहा लगा होंदा ना इत्थे प्लास्टिक की जाली जी बनी हुई है गत्ता नुमा इस च पानी होंदा जी नाली जी बनी तो पानी दे डिगदा फिर पेच उन्हें सारे खोल दिते हैं और जो ना बॉडी अलग अलग करने लगे हैं इसकी थले वाली साइड इसकी हालात बने हुए
प्लास्टिक की बॉडी है खोलने की एहतियात करनी है, बॉडी टूट ना जाए। अंदर वाला सिस्टम है। इसमें बटन वाले पीसीबी लगी हुई है। पेस्ट लगे हुए जो डब्बी है इसकी किट दा पंप है जो पानी उत्ता ले जाता। पेच अस खोलते पे डब्बे च किट है वो चेक करते हैं। देखो रहे हैं ऐसे बोर्ड लगे हुए। पेच हूँ असी इसके खोल दिते हैं तो हम तो कवर इसको उतारना। इसका पक्खा जोड़ा बेच हवा देता बलोर जो लगो। मोटर इसकी जाम हुई पई है, चेक करते हैं बकी प्रॉब्लम क्यों जाम हुई है। मोटर खोलते हैं इस दस दूसरे पेच भी खोलते हैं। पिछे तार की वायरिंग होनी है, पक्के की तार आ रही है। पक्के ने सिर्फ जो ना बाहर कढ़ना कढ़ के तेरी जाम तोड़नी है, बाकी वो फसदा पिया। पेच सारे खोल लें। जी अगली ग्रिल जी फिरदी है ना उसकी मोटर लगी हुई है। कैपेसिटर तो पेच खोल लेंगे ना, कैपेसिटर साढ़ा आज़ाद हो गया। पिछों तारा के क्लिप भी लेने हैं, पक्खा से बाहर कढ़ते हैं, कढ़ के सारी मोटर खोलते हैं। साढ़े क्लिप जो पखे का वो असी अलहदा कर लिया। फैन मोटर साड़ी आज़ाद हो गई है। मोटर नूं असी खोलते हैं। मोटर खोल रहे हैं असी। कोई मोटर खोलन पैर तुम निशान ला लिया करो तो फिर जड़ा ना फिटिंग च आसानी हो जाती है। एक लीक मार रहे ना लीक मारे और फिर लीक ना लीक रल जाए तो वो फिर जी जल्दी सुराख सामने आ जाते हैं। लाक लगो लाक नहीं उतारना।
मोटर दी खुलदे पे एहतियात करनी, तारा नहीं तोड़नी। हाश दी मोटर हाश ते बुश लगो बिच ग्रीस भी चलान लगे हैं। हाँ मोटर असी हुण खोली हुई है। मोटर दी जाम तरोड़ रहे हैं। मोटर साड़ी जाम हुई है। हुण असी इसकी फिटिंग करन लगे हैं। फिटिंग इसकी बड़ी एहतियात नाल करनी है, तार तूर नहीं तोड़नी। मोटर की सैटिंग होंदी पई है। मोटर हाथ नाल फेक चेक कर लेनी है, जे जाम जूम होए तो फिर नहीं चलती। बिल्कुल रमी होनी चाहिए है। जिस तरह से खोले हैं उस तरह से पेच से चला रहे हैं, केल वगैरह नट बोल्ट। एयर कूलर की मोटर है। पंख जेह्ड़े खोले हुए एयर कूलर, इसका सारा समान है। एयर कूलर रिपेयर हो रहा है, उसकी मोटर है। मोटर लाग चेक करन लगे हैं, मोटर जाम तो नहीं टुटी है, कोई नहीं टुटी। रिमोट नाल असीं ऑन करते हैं। दोस्तों घास का बटन रिमोट नाल ऑन करो इसे। साडा पंप है, पंप चल गया। अजे तक साडा फैन नहीं ऑन होया। जी हाश देख फ्यूज जे विच लगो जेड़ा मोटर बंद करदा गर्म होके।
मोटर गर्म होंदी है तो बंद करा दिंदा। आ भी सड़ गया। हुण असीं डायरैक्ट कर दिंदे हां। मोटर की सेफ्टी वास्ते लग्गा हुंदा, आप सड़ जांदा मोटर नूं बचा लैंदा। मोटर जिस टाइम हीट अप हुंदी है। मोटर रिपेयर हो रही है। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿੱਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੋਟਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲੀ ਸਾਡੀ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਮੋਟਰ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ, ਇਹ ਨਾ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪੇਚ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਪੇਚ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲਾ ਦਿੱਤੇ ਨਾ, ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨਾ। ਕਪੈਸਿਟਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦਾ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੋਟਰ ਵੀ ਲੱਗ ਗਈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਲਾਕ ਮੋਟਰ ਨੂੰ ਲਾਵਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਉਤਾਰਿਆ ਹੀ ਅਸੀਂ, ਹੁਣ ਬੈਠ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਕੱਟ ਜਿਹਾ ਬਣਿਆ ਵਾ, ਇਸ ਕੱਟ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਟ ਆ ਨਾ ਉਹ ਆਉਣਾ, ਫਿਰ ਪਾਰਕ ਜਿਹੜਾ ਖੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂ। नट ਨੂੰ अच्छी तरह टाइट कर देना। बेहतरीन हो गया सर। उस तो बाद हाल कवर इस उत्ता लाना पक्खे ते। हुण इस ते असीं पेच लैंदे आं जेह्ड़े असीं पैह्लें खोले न। पेच इस दी साइडां ते सारियां साइडां ते ला दित्ते न असीं। असीं हुण जैक ला दित्ता पक्खे दा भी, अपनी जगह ते बैठ गया। सिद्धा रख तो थोड़ा जिहा प्रेस करिए ना दबाइए तो ऑटोमेटिक फिट हो जाता। तो कवर इस ते देना तारां दी सेफ्टी वास्ते। डब्बी तसी हुण जिहड़ी है ना प्लास्टिक दे कवर च उत्ता ला दित्ता। हुण असीं हुण पेच दो ही ला दिंदे आं जेह्ड़े पैह्लें खोले न। एक पेच लग गया तो दूसरा लाउण लगे आं। हुण थल्ले बिठाउण लगे आं। पेच दा नज़र आ गया ना। टाइट कर दित्ता। दोस्तों बहुत मेहनत इसदी, प्लास्टिक दा एहतियात करना पौंदी है, टूट ना जाए। इसकी PCB तो फ्रंट जो इस वारंट ये तार आ रही है। इसका पानी वाला पैप, वो पानी वाला पैप असीं लाउण लगे हैं। उत्ते ला के क्लिप जो अच्छी तरह ला देना ताकि बाद च पैप उतरे नहीं। कवर इस उत्ता असीं रख दित्ता। हुण पेच लाउण लगे हैं जेह्ड़े पेच पर खुल्ले हैं। इसदा मार्का है, इसदे बटन
आज तो मॉडल नंबर है, साफ नज़र नहीं आ रहा। हूँ दोस्तों साफ नज़र आया। इसको भी बिठा दिया, हाँ भी रख दिता। तो आज तो पीछे फिल्टर नुमा जा रही है। आज तो बर्तन जिस च पानी डाल दिया। आज तो लाख जा बर्तन बाहर ना निकले। हूँ साढ़े एयर कंडीशन जो तैयार हो गया, हूँ अस चलाने हैं, चला चेक करते हैं चलता नहीं चलता। पहले तो बिल्कुल डेड आई ना, आ नहीं ना ही होंदा। बाकी चीज़ें काम कर दियां, सिर्फ फैन ना ही काम कर रहा। जी हाँ, हूँ दोस्तों नवा नवा हवा नज़र आ गई है नहीं है जी जी, आवाज़ ही आवाज़ आती पी नहीं है। साढ़ा एयर कूलर जो तैयार हो गया। हाँ शायद है जिस तैयार किया इस दी मेहनत रंग ला गई है। दोस्तों तुम भी कोई भी काम शुरू करो तो पहल बिस्मिल्लाह पढ़ लेनी। बिस्मिल्लाह की इतनी बरकत है, जेड़ा काम शुरू करिए अल्लाह करदा तोड़ पहुँच जाता, बंदा कामयाब हो जाता। अल्लाह सुने दे वाले।